moving to the exercise problems and starting with problem 4-9. First of all, let us read the statement of this problem. In order to pull out the nail at point B, the force F exerted on the handle of the hammer must produce a clockwise moment of 500 pounds inch about point A. You need to determine the magnitude of this force F. Now, थोड़ा सा reverse कर दिया गया, बजाय इसके कि आपको force दी जाती और आपसे कहा जाता moment calculate करें, आपको given है कि इस nail को निकालने के लिए इतनी clockwise moment required होगी. उस clockwise moment को produce करने के लिए इस force का magnitude कितना होना चाहिए, ये आपने जो है वो determine करना है. So, a force F is being applied at an angle of 30 degrees with respect to the axis of this hammer. आपने फाइंड आउट करने कि इस फोर्स का कितना मैग्नीट्यूड होगा कि इट वुड क्रिएट अ मोमेंट ऑफ 500 पाउंड्स इंच अबाउट पॉइंट ए. ओके, सो इन ऑर्डर टू सॉल्व इट, फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस डिवाइड और रिजॉल्व दिस फोर्स इनटू इट्स टू कंपोनेंट्स अलोंग द एक्सिस ऑफ द हैमर एंड परपेंडिकुलर टू द एक्सिस ऑफ द हैमर. सो दीज आर द टू कंपोनेंट्स, रेड एंड येलो, जो कि आपको शो किए गए हैं. द रेड कंपोनेंट वुड हैव अ मैग्नीट्यूड ऑफ F cos 30, since the angle is being defined with respect to this axis, whereas the yellow component would have a magnitude of F sin 30. I hope ke ye force ki resolve jo maine ki hai along the axis of the hammer and perpendicular to the axis, wo aapko samajh aa gayi hai. Yes, sir. Okay, now in order to find the moments due to these two components and applying the Verignon's theorem, since we are taking moments about point A, so F cos 30 jo hai, it is making a perpendicular distance of 18 inches from point A. So the perpendicular distance or moment arm of this F cos 30 component is 18 inches, whereas the second component, which was F sin 30, it is making a moment arm of 5 inches from point A. So in order to calculate the moment, we are going to use the same sign convention, that is, we are taking counterclockwise moments as positive, taking moments about point A, first of all starting with the cos component. That cos component is F cos 30, jis tarah bhi baat hui hai, aapke paas F cos 30 hai, uske saath perpendicular distance hamare paas inches mein hai, kyunki moment bhi hame 500 pound inch mein given hai, so we are not going to convert it in foot, hum tamam distances ko inches mein lenge. So F cos 30 into 18. जहां तक इसके डायरेक्शन का ताल्लुक है, सो आई एम गोइंग टू कंप्लीट ट्रेस अ कंप्लीट सर्कल फ्रॉम द हेड ऑफ दिस फोर्स अबाउट पॉइंट ए. दिस सर्कल इज बीइंग ट्रेस्ड इन अ क्लॉकवाइज फैशन, सो इट मींस कि आपके पास जो मोमेंट आ रहा है वो यहां नेगेटिव आ जाएगा. यहां तक क्लियर है एक को इस कंपोनेंट का मोमेंट और इसका साइन? यस सर, क्लियर. चलें अब बात करते हैं दूसरे कंपोनेंट की. द सेकंड कंपोनेंट वाज एफ साइन ऑफ 30, जो कि परपेंडिकुलर डिस्टेंस या मोमेंट आर्म बना रहा था 5 इंचेस, और अगर मैं इसको ट्रेस करूं कंप्लीट सर्कल को अबाउट पॉइंट ए, सो इट इज मेकिंग अ मोमेंट इन विच डायरेक्शन, क्लॉकवाइज काउंटर क्लॉकवाइज? सर क्लॉकवाइज. क्लॉकवाइज, सो इट शुड आल्सो बी इंक्लूडेड विद अ नेगेटिव साइन. सो द टोटल मोमेंट ऑफ दीज टू कॉम्पोनेंट्स शुड बी इक्वल टू द moment for which the moment which is required for removing this nail from point B, so that is equal to minus 500 pounds inch, jo ki aapko question mein given hai. So in this equation only the unknown quantity is this force F. Once you solve it, this force F would comes out to be 27.64 pounds. So this much of force would be applied at this point at an angle of 30 degrees, that would create a resultant moment of 500 pounds inch in a clockwise direction. Is it clear to all of you? Koi cheez jo aapko na samajh aayi us problem mein, you can ask now. Ji, clear hai sari cheezein? Moment ke direction, moment arm, negative signs. Clockwise direction samajh aa gaya hai ek ko? Kisi ka ye sawal to nahi hai ki F sin 30 jo hai wo point A ke about काउंटर क्लॉकवाइज मोमेंट बना रहे? नो सर, ऐसे ही होगा. ऐसे ही होगा, चलिए ठीक है. ओके, अगर मैं यहाँ थोड़ा सा सवाल से चेंज कर देता, मैं आपसे कहता कि आपको जो मोमेंट कैलकुलेट करने हैं वो कैलकुलेट करने अबाउट दिस पॉइंट विच इज से पॉइंट सी. अब इस सूरत में
कंपोनेंट्स तो मेरे वही बनने थे, कॉस कंपोनेंट और साइन कंपोनेंट. साइन कंपोनेंट कितनी मोमेंट प्रोड्यूस करता है अबाउट पॉइंट सी? सर जीरो. व्हाई? सर क्योंकि सर इन द लाइन आ गया ना. बिकॉज यस सर कंपोनेंट इज पासिंग थ्रू दैट पॉइंट जिसके अबाउट ऑफ मोमेंट कैलकुलेट कर रहे हैं, तो वो जीरो मोमेंट प्रोड्यूस करता है ये वाला जो कंपोनेंट है. सो ये कंपोनेंट जीरो मोमेंट हो जाती. F cos 30 वाला जो कंपोनेंट है वो मोमेंट जो प्रोड्यूस करता है वो हो जाता F cos 30. और परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना है इसका? सर 18 इंच. 18 है. डायरेक्शन क्या होगा? सर नेगेटिव क्लॉकवाइज. तो आपके पास ये मोमेंट आ जाती. आई होप कि ये चीज क्लियर है. सो डिपेंड करता है कि आप किस पॉइंट के अबाउट वो टेंडेंसी ऑफ रोटेशन कैलकुलेट कर रहे हैं, उसके हिसाब से आपकी सोल्यूशन उसी हिसाब से मॉडिफाई हो जाते हैं. ठीक है सर. बी के अराउंड होगा क्या चीज ये? सर बी के अराउंड होगा. बी कह लें या सी कह लें, बेसिकली मैंने इस पॉइंट को कंसिडर किया विच इज पॉइंट सी. बी जो है, बी बेसिकली ये वाला पॉइंट है. ठीक है. हम बी के अलोंग डिस्टेंसेज नहीं गिवन, लेकिन हम सी के अलोंग चाहें तो कैलकुलेट कर सकते हैं. ठीक है सर.